हेलो दोस्तों, कई बार लोगों की सांस लेने की आवाज़ या फिर खाने की आवाज़ सुनकर आप गुस्सा होते होंगे। दरअसल ये एक तरह का बीमारी है जिसे मिसोफोनिया कहते हैं, जो कि एक तरह का एक्चुअल ब्रेन डिसऑर्डर है। सेकंड, ये कार्टून शो करेज द कावर्डली डॉग आपने बचपन में ज़रूर देखा होगा, जिसका द पायलट एपिसोड ऑस्कर के लिए भी नॉमिनेट हुआ था। थर्ड फैक्ट, आप लोगों ने कई स्टेडियम तो देखा ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि दुबई में एक ऐसा स्टेडियम है जो कि पानी के अंदर बनाया गया है, जिसे टेनिस स्टेडियम कहा जाता है। धन्यवाद। ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स वीडियोस के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।